तो दोस्तों, क्या आपको भी व्हाट्सएप पर स्टेटस साउंड प्रॉब्लम आ रहा है, यानी कि आपको व्हाट्सएप के स्टेटस का साउंड नहीं आ रहा है। तो इस प्रॉब्लम को आप कैसे सॉल्व करेंगे, कैसे फिक्स करेंगे, आज के वीडियो में जानेंगे। वीडियो को मुकम्मल देखें। आपने बैक आ जाना है। बैक आने के बाद दोस्तों आपने सबसे पहले जो काम कर लेना है, आपने अपने मोबाइल की जो सेटिंग है ना उसमें चले जाना है। सेटिंग में जाने के बाद दोस्तों अब आपने यहाँ पर ऊपर को स्क्रॉल कर लेना है। आपको यहाँ पर मिल जाएगा साउंड एंड वाइब्रेशन। आपने इस ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों जो ये मीडिया वाला है ना, आपने इसको इस तरीके से अप डाउन करना है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों बैक आ जाना है। बैक आने के बाद दोस्तों अब आपने अपने मोबाइल के जो व्हाट्सएप है ना उसमें आ जाना है। इस तरीके से आपने इस पर व्हाट्सएप पे लॉन्ग टाइप करके रखना है और इस आई वाले बटन पे क्लिक कर लेना है। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों अब आपने यहाँ पर स्टोरेज वाले ऑप्शन में आ जाना है। स्टोरेज वाले ऑप्शन में आने के बाद दोस्तों आपने यहाँ पर क्लियर डाटा पे क्लिक करके आपने सिर्फ क्लियर कैची करनी है, क्लियर डाटा नहीं है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों बैक आ जाना है। बैक आने के बाद दोस्तों आपने परमिशन चेक कर लेनी है। जितनी भी है ना परमिशन को आपने अलाउ कर लेना है, जितनी परमिशन है, ठीक है, ऐसे अलाउ रख लेना है। उसके बाद दोस्तों बैक आ जाना है। बैक आने के बाद दोस्तों अब आपने अपने मोबाइल के प्ले स्टोर में चले जाना है। यहाँ तो अब आपने यहाँ पर सर्च कर लेना है व्हाट्सअप। व्हाट्सअप अगर आपके सामने यहाँ पर अपडेट आ रही तो आपने अपने व्हाट्सअप को अपडेट लाजमी से कर लेना है। ये देख सकते हैं हमारे सामने अपडेट आ रही है, तो आपने व्हाट्सअप इस तरीके से अपडेट कर लेना है। अपडेट करने के बाद दोस्तों बैक आ जाना है। बैक आने के बाद दोस्तों अब आपने अपने मोबाइल को एक दफ़ा रीस्टार्ट कर लेना है, यानी कि बंद करके दोबारा से ऑन कर लेना है। आपकी ये जो प्रॉब्लम है 100% सॉल्व हो जाएगी, फिक्स हो जाएगी। ओके गाइस, वीडियो पसंद आए लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।